बच्चों। हेलो मैम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मैम। ऊंची बोलो बेटे। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। आज हम क्रिया करेंगे पार्ट्स ऑफ बॉडी। क्या क्रिया करेंगे? ध्यान से देखो, ये आपको फ्लैश कार्ड दिख रहा है पार्ट्स ऑफ बॉडी का। किसका? पार्ट्स ऑफ बॉडी। ध्यान से देखो, ये देखो, इधर होकर देखो, ये क्या है बच्चे? बोलो हेड। हेड। सिर पे हाथ लगाओ अपने। हेड हेड। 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 हेयर हेयर। ये सिर, आपने हमारे सिर के ऊपर क्या है? हेयर हेयर। फोरहेड फोरहेड। आईब्रो, ये क्या है आपकी? आईब्रो। आईज आईज। नोज नोज। ऊंची बोलो बच्चे। लिप्स लिप्स। टीथ टीथ। टंग, ये क्या है बच्चे आपकी? ऐसे करो, टंग। चिन्ह चिन्ह। चीक्स चीक्स। ईयर ईयर। नेक नेक। अब हम इस फ्लैश कार्ड के जरिए पढ़ेंगे। ध्यान से देखो, ये क्या है बच्चे? उसका ये क्या है? हेड। क्या है इसका? इधर देखो बच्चे, हेड। ये क्या है इसकी? आई। इधर देखो बच्चे, आई आई। ईयर ईयर। ये क्या है इसका? हैंड हैंड। हैंड के ऊपर क्या लगी है? फिंगर्स फिंगर्स। थंब थंब। ये क्या है हमारी? आर्म। क्या है बच्चे? आर्म आर्म। हैंड हैंड। इधर देखकर बोलो बच्चे। ये क्या है हमारी? लेग। सभी शो करो, लेग लेग। ये क्या है? फुट फुट फुट। फिंगर्स, ये क्या है हमारे पैर की? फुट फिंगर। टॉ, ये क्या है बच्चे हमारा? टॉ। ये देखो, इस बच्चे के बोलो फुट। आप अपना फुट टच करो, फुट टच करो। कहाँ है? फुट फुट। लेग टच करो, लेग कहाँ है आपकी? वेरी गुड, लेग। ऊंची बोलो, लेग। नी, आ वाला की है हमारा? नी नी। ये क्या है? स्टमक स्टमक स्टमक। ये क्या है हमारी? चीस्ट चीस्ट चीस्ट। ये क्या है? नेक नेक। सभी बोलो, ये क्या है? क्या है? ये क्या है? हेयर। वेरी गुड। ये क्या है? क्या है? दोबारा बोलो। आईब्रो आईब्रो। ये क्या है हमारी? क्या है? आईज। ये क्या है? नोज। क्या है बच्चे? ये क्या है? लिप्स। ये क्या है? क्या है? क्या है? टंग। ये क्या है? चिन्ह। क्या है? ये वाले क्या है? जंबी चिक्स। क्या ये हमारी? चिक्स। ये क्या है? ईयर ईयर ईयर। ये क्या है बच्चे? गर्दन तो है। नेक नेक। क्या है बच्चे? ये क्या है? शोल्डर शोल्डर। ये क्या है? एल्बो एल्बो। ये क्या है? आर्म। क्या है? क्या है? ये क्या है? क्या है? ये क्या है? फिंगर्स। क्या है? दोबारा बोलो। ये क्या है? थंब। कितने थंब होते हैं हमारे? 2 थंब थंब। और ये क्या होते हैं? ये स्टमक। क्या है? आप टच करो अपना स्टमक स्टमक। ये क्या है? लेग लेग। क्या है बच्चे? ये क्या है? नी नी। ये क्या है?
करके बताना है इसको, ठीक है।